गांव का एक गरीब लड़का कबीर हर रोज आसमान को देखता और सोचता, काश मेरे पास भी पंख होते। एक दिन उसे घायल चिड़िया मिली। उसने प्यार से उसकी देखभाल की। ठीक होते ही चिड़िया बोली, तुम्हारी दया का बदला दूंगी, और सुनहरे पंख झाड़कर कबीर के सामने सोने के सिक्के बिखेर दिए। कबीर अमीर हो गया, पर उसने कभी लालच नहीं किया। वह गांव के सब बच्चों की मदद करने लगा। चिड़िया रोज आती और मुस्कुराती। सीख, दया और नेकदिल इंसान को सच्चा इनाम हमेशा मिलता है।